हेलो दोस्तों। आज मैं आपको एक ऐसा नुस्खा बताऊंगा जो आपकी खांसी को ठीक कर देगा। चाहे वो सूखी खांसी हो, चाहे वो बलगम वाली खांसी हो। खांस खांस के मुंह लाल हो जाता है और दवाई असर नहीं करती। तो नुस्खा सुन लो। आपको क्या करना है, थोड़ी सी अदरक आग पे भूननी है और उसको हल्दी में मिलाकर चबा चबा के खानी है। वो जो कचरा बच गया है उसको थूक देना है। ये आपके 1 मिनट में असर दिखा देगा। 4 लाखों की दवाई खा लो तब भी असर नहीं हुआ, ये आपको 1 मिनट में असर दिखा देगा। यदि नुस्खा पसंद आया तो प्लीज़ सपोर्ट कीजिए। धन्यवाद।